देखिए खेत लगा हुआ है, ऐसा अच्छा फसल दिया है। देखिए देखिए खेत ठंडा के समय में पानी डालिए, अभी धूप का समय में और बिगड़ जाएगा। ये सबको इतना धूप लग गया ना, टेढ़ा टूड़ी हो गया। करीब 5 बजे तक पानी, अगर 5 से 6 बजे पानी डालता ना और अच्छा होता।